परसा देखिए रे मोदियां हंसी तो भी हाँ रोटियां खोटी खोटी हाँ एक रोटियां के मोदियां को खोटी ऐसे लोग नहीं ठीक है तो परसा कहीं घर जावे और कहीं मुस्कान रोटी और कांदो लेन आवे अरे थोड़ी देर जवान ले जावे थोड़ी जवान ले जाए उधर से रास्ता है। हाँ तो यार बात करो मोटियां फूट नहीं गई घरे में ना लगे और कहीं भारतीय वहीं पे ना और जानवी जनकार भाषा हिंदी उन जगह जोरदार जाए तो नाच और समाज बोले लोग कहीं साहब को है हाँ कोई नाटक मिली है बात नहीं लोग एक दिमाग खोली और खाने में की शुक्र है तो दो साबुन भूसा मांगती भी है कई बात तू मांगती भी है एक बात मैं क्यों जो करने गई तो करे छोकरा मारो प्लीज मत कर हाँ मारे लारे बहुत भील है उनका पंछी मारे निशानो तेज घणो बेरी गो ढाई तीन को मारे तीन कपान में ले हाँ मारे लारे बहुत भील है उनका पंछी मारे खाने मार कर चीनी देखी है और चीनी फरमाई है कई नाम है नाम बताए कौन टाइम भारत का कहीं करे सुनो हमारे खून को बात है खून हमारे अरे हे मादी मेरी
ठेठ दोनों का नंद के समाज चलो कैसा दो की खाए लोग की पटक दे मने दे होने वाली तो ये धोने का ले जाओ